गैलेक्सी A14 5G फ़ोन अनबॉक्सिंग। इसको आज देखते हैं इसकी क्या क्वालिटी और क्या शाइनिंग और क्या इसमें मिलता है। तो इसका अनबॉक्सिंग तो हो रहा था, बट इसमें मैंने एक चीज़ देखा कि ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत क्लीन और बहुत ही मजबूत फ़ोन देखने को मिला। दूसरी चीज़, इसमें हमको एक चार्जर इसमें नहीं मिल पाया, और दूसरा चीज़ इसमें हमको एक ईयरफ़ोन तो देता ही नहीं ईयरफ़ोन, और इसमें जो है एक टाइप सी डेटा केवल हमको देखने को मिला। बाकी जो है सो आप देख सकते हैं। अगर आपको ये फ़ोन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें, ताकि ऐसे वीडियो आपके पास मिलता रहे। तो ये देखिए, इतना अच्छा जो सॉफ्ट फ़ोन था। मिलते हैं फिर वीडियो में।